यह है कावासाकी निंजा S2R और यह है BMW S1000RR। इन दोनों बाइकों का पावर तो आपको पता ही होगा, लेकिन क्या आपको यह पता है कि इन दोनों में से कौन सा बाइक को लोग ज्यादा पसंद करते हैं? अगर नहीं पता है तो आज इस वीडियो में पता चल ही जाएगा। वैसे तो ये दोनों ही बाइकों को लोग बहुत ज्यादा पसंद करते हैं, लेकिन हमें इससे पता नहीं चलेगा कि किस बाइक को ज्यादा पसंद किया जाता है। तो इसके लिए हम एक चैलेंज रखेंगे, जिसमें जितने भी लोग कावासाकी निंजा S2R को पसंद करते हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके रेड हार्ट भेजेंगे, और जितने भी लोग BMW S1000RR को पसंद करते हैं वह भी चैनल को सब्सक्राइब करके ब्लू हार्ट भेजेंगे। आज इस वीडियो में पता चल ही जाएगा कि किस बाइक को ज्यादा पसंद किया जाता है। तो आप अपना पसंदीदा बाइक को जिताने के लिए पूरा कोशिश करो।